हेलो फ्रेंड्स, आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ आप लोगों को एक नेचुरल रेजिन के बारे में, जिससे कि आप सोल्डर कर सकते हैं बड़ी आसानी से। और ये क्या चीज़ है आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। तो इस वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखें, और जो लोग नए हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिए। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं कि ये चीज़ क्या है, मतलब ये मिलेगा कहाँ। तो ये एक चीज़ है, मतलब इसका नाम है धुना, जो हम लोग अपने लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं। तो इसको आप लोग विकिपीडिया में देख सकते हैं, मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। ये चीज़ बेसिकली पूजा पाठ में इस्तेमाल किया जाता है, मतलब इंसेंस के लिए, धूप धुना के लिए। मतलब बेसिकली दुर्गा पूजा में इसका इस्तेमाल ज़्यादा होता है। नारियल के छिलके के साथ उसको जलाया जाता है, इसके बाद धुआं निकलता है, उससे पूजा किया जाता है। इससे मतलब आरती, धूप आरती में इस्तेमाल किया जाता है इसको। ये एक नेचुरल रेजिन है, जो कि एक पेड़ है जिसका नाम है फ्रांक इंसेंस, उससे मिलता है ये। तो ये एक सॉलिड चीज़ है, ब्राउन कलर का। ये वाइट, मतलब कलर थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, सबका सेम कलर नहीं है इसका। इस जो चीज़ है धुना इंसेंस, इसको आप कोई भी ग्रोसरी शॉप से खरीद सकते हैं। अगर आप इंडिया में हैं तो आपको अच्छी तरीके से ये चीज़ मिल जाएगा, मतलब आसानी से मिल जाएगा। ये चीज़ जहाँ पर पूजा पाठ होता है, ये चीज़ आपको मिल जाएगा उस दुकान में, मतलब पूजा पाठ का सामान जिस दुकान में मिलता है। तो आप देख लेते हैं कि इसका इस्तेमाल हम लोग कैसे कर सकते हैं सोल्डरिंग करने में। तो जब आप सोल्डरिंग करने जाएंगे तो एक टुकड़ा ले लीजिए धुना। इसके बाद आपका सोल्डरिंग आयरन अच्छी तरीके से हॉट होना चाहिए, ताकि सोल्डरिंग अच्छी तरीके से हो। आपकी सोल्डरिंग आयरन हॉट है कि नहीं अच्छी तरीके से, कैसे चेक करें। आपके जो इंसेंस का जो टुकड़ा है ये धुना का, उसमें सोल्डरिंग आयरन लगा के देख लीजिए। इसके बाद वो अच्छी तरीके से अगर घुस जाए अंदर, मतलब उसको मेल्ट कर पाए अच्छी तरीके से, तो आप लोग समझ सकते हैं कि आपके सोल्डरिंग आयरन रेडी है सोल्डरिंग करने के लिए। जब आपका सोल्डरिंग ख़त्म हो तो आप इसको क्लीन कर सकते हैं स्टील से, जो कि आपको 10 रुपये में दुकान से मिल जाएगा। इससे आपका सोल्डरिंग आयरन का जो ऑक्सीडेशन का जो लेयर बनता है ब्लैक कलर का, वो मतलब निकल जाएगा। इससे आप क्लीन कर सकते हैं। अब देख लेते हैं एक, मतलब एलईडी का सर्किट है, उसका वायर को निकल के और लगा के कैसे मतलब आप लोग सोल्डरिंग कर सकते हैं इससे। तो चलिए देखते हैं।
आप देख लेते हैं एक वायर को कैसे सोल्डर किया जाता है। तो आप बात कर लेते हैं कि किस टाइप की सर्किट में आप ये धुना मतलब पेस्ट कह सकते हैं, इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं वीडियो में इस टाइप का जितने भी सर्किट है, टीवी, टेलीविज़न, ऑल सब टेलीविज़न है, सीआरटी का या एलईडी का, मतलब सीएफएल बल्ब का, या कोई भी चार्जर, या कोई भी आप प्रोजेक्ट बना रहे हैं, इस तरह के सर्किट में इस रेजिन को आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक बात बता दूं कि इसको एसएमडी कंपोनेंट के जो सर्किट है उसमें इस्तेमाल ना करें, मतलब इसका मतलब एक छाप छोड़ जाता है जिस सर्किट में आप यूज़ करेंगे। तो इसलिए इस टाइप की सर्किट में इसको ज़्यादातर इस्तेमाल करें। इस चीज़ का जो वीडियो मैंने पहले भी एक बनाया था, आप लोगों ने देखा होगा, तो मैंने उस वीडियो में इतना डिटेल्स में कुछ भी नहीं बताया था, सिर्फ पेस्ट बना के दिखाया था कि कैसे बनाएं। इस वीडियो को देखे तो समझ सकते कि इस इंसेंस या धुना को कैसे पेस्ट के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। तो देखते रहिए वीडियो को। आप देख लेते हैं एक बैटरी को सोलर किया करने के बाद कितना मतलब अच्छी तरीके से सोल्डरिंग होता है। तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। कितनी अच्छी तरीके से स्टोन सोल्डर हुआ है ये। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू आप लोगों को। इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जो लोग इस चैनल में नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करके रख दीजिए, ताकि मैं जब नए वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको मिल जाए जल्दी से। तो थैंक यू।
नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।